लुटेरा कप सिरफ लिंक लुटेरा जेरा करने कमिशनरेट पुलिस हाथ में लगी लक्षाधिक टंकार कप सिरफ भुवनेश्वर लिंक खोजी कटक एक मेडिसिन गोदाम 25,000 बोतल कप सिरफ जबत कर बड़गढ़ थाना पुलिस घटना 4 जन को पुलिस गिरफ कर मास्टर माइंड को एवं खोजा चली औषध नारे निशा बेपार 25,000 बोतल कप सिरप जबत बिना कागज पत्र रे गोदाम रे गच्छित किछि दिन तले भुवनेश्वर बरगड़ थाना पुलिस हाथ में धरा पड़िथिबा लुटेरा गैंग रो चेर खोजु खोजु पुलिस हाथ में लागिछि विपुल परिमाणर कप सिरप लुटेरांक ठरु सुराग पाई कटक नंदी साही रे चढ़ऊ करी एक गोदाम रो विभिन्न नामीदावी कंपनी रो 240 पेटी कप सिरप जबत करिछि बड़गड़ थाना पुलिस लक्षाधिक टंकार प्राय 25,000 बोतल कप सिरप जबत होइथिबा बेले 4 जन को गिरफ करिछि पुलिस। गिरफ अभियुक्त माने हेले शेख आजरुद्दीन, अजय अग्रवाल, विकास महाराणा और विश्वनाथ मुलिया। बिना कागज पत्र रे एसबु कप सिरप मौजूद रहितिला। कप सिरप औषध पाए नुहे व्यवहार होउतला निशा पाए जार सुराग पाइछि कमिशनरेट पुलिस। कल्पना छकरू एक स्कूटी 2 पेटी कप सिरप जबत परे आलू खोलू खोलू महादेव बाहरला बली कटकरू जबत है 240 पेटी कप सिरप जार तना घना चलाई कमिशन पुलिस। ए राकेटर चेर को खोजिया पुलिस आरंभ करिछि तदंत। 4 जन डकायती योजना करुला बेले जो धरा पड़ते तांकर बयान उपर आधार करी आमे किछि रेड करथि तांकर बयान उपर आधार करी भुवनेश्वर ता छड़ा कटक रे 2 जगह खाली रेड होता प्राय 20,000-25,000 बॉटल्स पुलिस सीज करी सेगुड़िक 22 साइकोट्रोपिक नार्कोटिक सब्सटेंस जो एक्ट अच्छी से अनुसार केस करा जायछि जो 4 जन गिरफ होइछन्ति। राजधानी विभिन्न स्थान गिरफ लुटेरा को जेरा करबा परे सेमाने निशा पाई कप सिरप किमा ब्राउन सुगर व्यवहार करुवा जानवाक पाइथिला पुलिस। कप सिरप रे कोडेन नामक एक उपादान रही। कप सिरप अन्य निशा द्रव्य भली काम करिथाय। कम दाम रे सहज रे उपलब्ध हेतुबारु लुटेरा निशा सेवन करुवा छात्र युवपीढ़ी माने यहाकु व्यवहार करंती बोली पुलिस कहिछि। बिना कागज पत्र रे कप सिरप को मौजूद करिबा बिक्री करिबा निशा द्रव्य दुराचरण आईन रो धारा 22 अनुसार कार्यानुष्ठान ग्रहण करा बोली कहिसंती पुलिस कमिश्नर। जहाँ जना पड़ुछि जे से माने निशासक्त अवस्था रे प्रकार कार्य करुथिले एवं जेहेतु एटा गोटे सस्ता रे निशा हेई पड़ुथिला तेणु से माने ये जो कप सिरप जो थे कोडेन गोटे कन्स्टिट्यूएंट थाए जोटा गोटे साइकोट्रोपिक सब्सटेंस से माने ताको ही नौथिले ब्राउन सुगर एवं ये जो कोडेन कफ सिरप युड़िक विशेष भाव में जो स्नाचिंग जो माने से व्यवहार एते परिमाण बेआईन कप सिरप मिलिबा परे एवं अनेक प्रश्न सामने को आसुछि। भुवनेश्वर कटक रे एभली केते मेडिसिन गोदाम रे बेआईन कप सिरप मौजूद होई रहिछि। एही गोटिए गोदाम चढ़ऊ करी काहींकी रही गला पुलिस अन्य गोदाम रे चढ़ऊ हेबो कि नाही। भुवनेश्वर कैमरामैन गौतम माइती शुभकांत पढ़ियारी न्यूज 18 ओडिया।